देखो दोस्तों, इस गेम में जो भी अपने आंखों पर पट्टी बांधकर जितने पैसे को अपने बर्तन में भर लेगा वह पैसे उसके हो जाएंगे। तो सबसे पहले ये बच्चा आता है और इस बच्चे को 3 मौके दिए जाते हैं, लेकिन इसके साथ बहुत बड़ा पोपट हो जाता है क्योंकि इसको तीनों मौकों में कुछ नहीं मिलता। और उसके बाद बारी आती है इस लड़की की। यह भी लड़की अपने आंखों पर पट्टी बांधकर टेबल पर रखे पैसे को जल्दी जल्दी से उठाने की कोशिश करती है, लेकिन यह लड़की उसे बच्चे से ज्यादा पैसे बर्तन में जमा कर लेती है और ये गेम को जीत जाती है। और उसके बाद बारी आती है इस लड़के की। क्या ये लड़का चालाक लड़की का रिकॉर्ड तोड़कर गेम को जीत जाएगा या इसका भी पोपट हो जाएगा? लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप भी अपनी गर्लफ्रेंड से ज्यादा अपनी माँ को मूल्यवान मानते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और जाते जाते कमेंट में 3 बार माँ लिख दो। और अंत में यह लड़का सिर्फ 1 नोट को जीत पा